आज मैंने इस कलर वीडियो का ट्रीटमेंट करा। देखो ये जिनकी फिश थी वो मेरे पास आए और कहने लगे भाई ये बीमार हो गई है, ये ठीक से स्विम नहीं कर रही। मैंने इनसे पूछा ये बीमार कैसे हुई, तो ये कहने लगे भाई मैं अपने एक्वेरियम का पानी बदल रहा था, ये मेरे हाथ से फिसल कर नीचे गिर गई, जब से ये बीमार है। मैंने इनसे ये फिश ले ली और ये चले गए। मैंने एक कंटेनर में पानी भरा और फिश को उसमें डाल दिया। देखो इसकी क्या हालत हो रही है, ऐसा लग रहा है मर गई। फिलहाल मैंने इसमें मेडिसिन डाली और 4-5 घंटे बाद देखा तो ये बेहतर लग रही थी थोड़ी। बाकी यहाँ तक वीडियो देख लिए तो लाइक भी कर